आंखें गुनाह कर चुकी है, हमारी जुबान गुनाह कर चुकी। अल्लाह हमारा दिल वसवसों से भरा है, हम रात के अंधेरियों में गुनाह कर चुके, हम मजमे में गुनाह कर चुके। अल्लाह तेरे दरबार में अपने जुर्मों का इकरार करते हैं, सिर्फ इस आस से करते हैं कि तू किसी को भगाता नहीं मौला। अल्लाह हमारे गुनाहों का इकरार किसी अदालत में किया जाए तो हमें फांसी की सजा दे दी जाए, हमें जेलों में बंद कर दिया जाए, हमें कोड़े मार दिए जाए, मगर मौला तू अपने बंदों से 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। ए करीम खुदा तेरे दरबार में ना आए तो हम कहां जाएं? है परवरदिगार, तूने तो फरमाया